इसका नाम है ना, जो इसका नाम है कॉकटेल, और हमने इसका नाम रखा हुआ है की तरह टैं टैं करता है, बोलने से चुप नहीं करता। यार मेरी तारीखें पैदाइश इस वाले खाने में हुई है। आपको नहीं शान बेचारा मुड़ी जा रहा है यहाँ पे आके। वो पहली मर्तबा मैंने पैरट को ईंटें चढ़ते हुए देखा है। ये देखो यार, ये बैठे है। आई अल्लाह जी, इधर देखो टिक्की साहब हो गया। टिक्की इसका पाँव नहीं था रहा, देखो यार। ये टिक्की फ्राई ने ना मुझसे बहुत ज़्यादा माल खानी है। अब ये इसने चूंच से पकड़ ली। यार टिक्की फ्राई ये तेरे काम करने वाले, तेरे काम करने वाले। यार इसका नाम है ना, जो इसका नाम है कॉकटेल, और हमने इसका नाम रखा हुआ है। बताओ तेरा नाम क्या है, बता। नहीं बता। गया ये तो नाम अपना बताने जा, मैं बताता हूँ। इसका नाम है टोटो और इसका नाम है कोको। हो गया फिर तो। हाँ सेम इसी की तरह टैं टैं करता है, बोलने से चुप नहीं करता। ओए मटकी हिला दी सड़के कमाल से, हम मटकी हिला देते हैं सड़के भवाल से, तुम क्या चीज हो। इसने अपना ही शौक शुरू कर दिया उन लोगों के बीच। यार टिक्की ओए, इसका वैसे ही से जो हम लोग मज़े में क्या करेंगे ना, वो इसका नाम होगा जी टिक्की, ठीक है प्यार से। और असल इसका नाम होगा कोको। हेलो तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर वाफियत अच्छे होंगे। तो यार मेरी ये क्या चीज है? ओ सीधा हो गया बेटा, ओके। यार मेरी तारीखें पैदाइश इस वाले खाने में हुई है। वो देखें, वो मेरा भाई है। आई ये तो इसकी मम्मा है। झूठ बोल रहा है यार, छोड़ी ब्रदर। कोई ये क्या है फ्रेंड्स, ये मेरी खाला की फूफो है एंड ये मेरी खाला है जी जी। और आगे आए मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। ये देखें, ये भगवान, इनों के पास एक बेबी है। वो देखो, वो सोना सा बेबी है। इसमें मेरे बड़े भाई साहिब होंगे। वो ये हमारे रिश्तेदार तो नहीं है, लेकिन हमारी शादियाँ में रहते हैं। वाह वाह, ये तो खाली है। और ये भी मेरे बड़े भाई की ही दुकान है, मतलब घर है। आप कौन है? नहीं शान, वे तू तोता है। अच्छा चोरी, मैं तोता हूँ। हाँ जी। हाय हाय, हुई उसे अब उठाओ रबत को, देखना मिट्टी में कर देते हैं इसको गाय। मैंने बोला था ना इसकी कमाल देखना। यार इसने अपनी दीवानदनी करनी और इसने अपना सोना सा मुँह दिखाना बंद नहीं करना, ठीक है। अच्छा, पाला सा मुँह दिखाना, माउथ दिखाना बंद नहीं करना। इसलिए हमारे कैमरामैन बनेंगे गुलाम हुसैन। ये लीजिए, पकड़िए और बाहर आइए, हम लोग चलते हैं। भाई मैं मोबाइल स्टैंड एक भी जगह पे रहूँगा। चलो ये का है? ये हमारा टेम कोकाटेल है। ये तो हमारा कोकाटेल है। ये कोकाटेल उड़ रहा है। और ये देखे अब्दुल्ला भाई ने इसकी टांग पकड़ी हुई है। बेचारा मुड़ी जा रहा है यहाँ पे आके। इतना गुस्सा, इतना गुस्सा, इतना गुस्सा। मैं तो गुस्सा क्यों करता है मुझे कुछ। छोड़ से चिकन बोटी खा अब्दुल्ला। फाख्ता हराम है कि हलाल? ये हलाल है या हराम है ये मुझे भी नहीं सही
पीछे पड़ता। मारो मोरी। ये दिख तो नहीं रहा। बदी। ये रहा। यार ये हमें बहुत जोर से काटा है। अयोड़े मजा आ गया यार। गुलाम हुसैन इसे बाहर लेकर जाते हैं। ना उड़ जाएगा। हो गया। ऐसे ही दाढ़ी मारेगा और हमारा कोको शेर बन जाएगा। गुलाम हुसैन आज जो अपनी फाफ्ता को छोड़ते हैं आजू भाई। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं नहीं देखा लगाते हैं। ऐसे ही है शुरू। देखते हैं कि हमारी फाफ्ता कहाँ तक उड़ती है। वापस आती है नहीं आती है, क्यों आती है क्यों नहीं आती है, कब आती है कब नहीं आती। अब्दुल्ला भैया आप चीज पहले से ही पकड़ रखी है, ठीक है। इसको अंदर छोड़ो यार। इसको अंदर छोड़ देते हैं। ये लो इसको अंदर छोड़ दिया। पानी में ना गिर जाए। गुलाम से पीछे हो जाओ। अतर की अस्सलाम वालेकुम हमारी फाख्ता को। चल तुम ही अंदर। ओए ओ मीनू टिक्की हो टिक्की यार। ओ चले अब्दुल्ला पकड़ो। मैं अपनी अतर की शीशी देखने लगा। वो देखो टिक्की कैसे देख रहा है। एक आंख से डरावनी चीज यार। वो देखो वजह से गर्म जगह पे ठंडी हो गई है। तो यार इन्हों को हम लोग नीचे रख के और बाहर निकालते हैं। चलो भाई फाख्ता ब्रदर्स आप तो आओ ना टिक्की के टक्के। ये टिक्की नहीं, ये टक्का है। अब टक्का ओए टिक्की चल गा रुक जा। गा तू गा। ओए पहली मर्तबा मैंने पैरट को ईंटें चढ़ते हुए देखा है। डॉगी और टिक्की इसे अंदर रखो। ये गई यार नीचे। वो देखो उसे फेंका है इसने। वापस आने लगा था। ताला लगा। ओए आता है उसे। उसका अब्बू भी आ गया। वो पापा उड़ गया। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज। मैं रह गया।